हेलो फ्रेंड्स, हमने अक्सर देखा है कि टॉयलेट के वर्टिकल पाइप जो वॉल से निकलता है वहां से लीकेज की संभावना रहती है। इसको मिस्त्री नज़रअंदाज करते हुए नॉर्मल सीमेंट मोटर से भर देता है, जो कि नहीं करना चाहिए। हम ऐसे सिचुएशन में कोई भी माइक्रो कंक्रीट थोड़ा थिक कंसिस्टेंसी का होल में भर देते हैं और उसे अच्छे से फिनिश कर देते हैं। यह दोनों तरफ यानी वॉल के अंदर और बाहर दोनों तरफ से लगा दिया जाता है, जिससे कि पानी का घुसना नामुमकिन हो जाता है और किसी भी प्रकार का डैम्पनेस या सीपेज नहीं दिखता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों ज़रूर कर दीजिएगा।